गाइस 99% राइडर्स ना अपनी बाइक पे जो है एग्जॉस्ट लगाते हैं आफ्टर मार्केट। मैंने भी लगाया, मेरे पास एक्सपल्स है, मैंने वोटो विंग्स का आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट लगाया फुल सिस्टम। और सभी ये गलती करते हैं जो मैंने भी की है, जो मैं आपसे आज शेयर करूंगा। इनिशियली जब मैंने मोटो विंग्स का एग्जॉस्ट लगाया बाइक में, तो मेरी बाइक पहली बार तो मुझे लगा बीस्ट बन गई। थ्रॉटल रिस्पॉन्स शार्पर हो गया, इनिशियल टॉर्क बढ़ गया बाइक का, और साउंड भी डीपर हो गया था। लेकिन ना कुछ माउंटेन राइड्स और स्टीप क्लाइम्स जब आई ना, तो मेरा जो इंजन है, जो एग्जॉस्ट है, वो काफ़ी हीट मारने लगा, बहुत ज़्यादा। और थ्रॉटल खोलने पर भी ना जो पुल मिलता है वो मुझे मिल नहीं रहा था, मतलब पावरलेस फील होने लगी बाइक मेरी। तो मैंने थोड़ी रिसर्च करनी शुरू की, तब मुझे काफ़ी चीज़ें समझ आई जो मैं बताऊंगा आपको। अब सिंपल भाषा में समझो तो इंजन हुआ है एक इंसान की तरह। अब इंसान को तुम बोलोगे कि ज़्यादा काम कर, ज़्यादा तेज़ सांस ले, पर तुम उसकी डाइट नहीं बदलोगे तो वो क्या करेगा? वो स्ट्रगल करेगा। वैसे ही इंजन का खाना क्या है? फ्यूल। अब मैं इंजन को मोटो विंग्स एग्जॉस्ट लगाने के बाद प्रेशर दे रहा हूँ कि भाई तू तेज़ काम कर, तू हवा को तेज़ अंदर बाहर निकाल, पर मैंने उसकी डाइट नहीं बदली। डाइट मतलब फ्यूल नहीं बदला, उसको जो फ्यूल देने का जो उसका वॉल्यूम है वो उतना ही रहा। तो वो क्या करेगा? तो वो स्टीप क्लाइंब्स में स्ट्रगल करेगा, उसकी जो परफॉर्मेंस है वो इनकन्सिस्टेंट हो जाएगी, वो एक्स्ट्रा हीट जनरेट करेगा। यही हम सब ना सबसे बड़ी गलती करते हैं एग्जॉस्ट लगाने। हम लोग क्या करते हैं, हम एग्जॉस्ट पे तो पैसा खर्च कर देते हैं, पर इंजन की ट्यूनिंग पर नहीं करते। तो अगर आप प्रॉपर परफॉर्मेंस चाहते हो ना अपने एग्जॉस्ट की, तो आपको इंजन की ट्यूनिंग करानी पड़ेगी। ट्यूनिंग मतलब आपको फ्यूलिंग, उसकी वॉल्यूम बढ़ानी पड़ेगी। इंजन को जो फ्यूल आता है वो आपको अमाउंट बढ़ाना पड़ेगा। वो आता है आफ्टर मार्केट, जो ईसू यूनिट आता है हमारे, जैसे कि फ्यूल एक्स प्रो आता है। वो क्या करेगा? वो आपके इंजन को ज़्यादा पेट्रोल देगा, जिससे कि उसकी परफॉर्मेंस ज़्यादा मच बेटर होगी, तभी वो आपका एग्जॉस्ट काम करेगा। और आप अगर एयर फ्लो इंप्रूव करना चाहते हो तो आप आफ्टर मार्केट जो आपके फिल्टर आते हैं, फिल्टर वो लगा सकते हो, जैसे कि BMC का आता है एयर फ्लो एयर फिल्टर, उसको लगा सकते हो। तभी आपका थ्रॉटल रिस्पॉन्स और पावर डिलीवरी बेटर होगी एग्जॉस्ट से, वरना नहीं होगी। फिर चाहे आप जो मर्जी कंपनी का एग्जॉस्ट लगा लो, और एंड में रिजल्ट क्या होगा? आपका जो है बाइक का इंजन भी ख़राब हो सकता है। तो ये चीज़ जो है दिमाग में रखना। अगर आप एग्जॉस्ट लगा रहे हो आफ्टर मार्केट, तो आपको ECU ट्यूनिंग और आपको एक अच्छा एयर फिल्टर लगाना ही पड़ेगा। ये है कि जो एग्जॉस्ट है वो पावर नहीं बढ़ाता, वो सिर्फ आपके इंजन को ना ज़्यादा सांस लेना सिखा देता है। तो अगर आपको पावर बढ़ानी है तो आपको इंजन का एग्जॉस्ट, एयर फ्लो और फ्यूलिंग, उसको प्रॉपर बैलेंस में रखना पड़ेगा। वरना क्या होगा कि आवाज़ तो स्ट्रांग हो जाएगी, लेकिन आपका इंजन ना अंदर से हेल्प मांग रहा होगा। एंड मैं यही बोलूँगा कि डोंट जस्ट मेक योर बाइक लाउडर, मेक इट हेल्दियर, कूलर एंड फास्टर।